हाय एवरीवन। जैसा कि आपको पता है कि कल फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम कैंसिल हो गया, जो रेलवे के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था। फर्स्ट शिफ्ट टाइपिंग टेस्ट, सेम जो चीटिंग रेलवे ने टाइपिंग वाले के साथ किया था वही चीटिंग उन्होंने साइको वाले के भी साथ किया। उन्होंने अपना नोटिस देते हैं जब, उसमें कुछ और बोलते हैं, और जब फाइनल बच्चे लोग पहुंचते हैं तो उसमें कुछ और वो बोलते हैं। आखिर क्यों ये कैंसिल हुआ? अभी आप इस वीडियो में बने रहें, आपको हम पूरा डिटेल्स बताते हैं। कल मेरा भी एग्ज़ाम था टाइपिंग का। अच्छा हुआ कि मेरा सेकेंड शिफ्ट में था, फर्स्ट शिफ्ट में नहीं था। फर्स्ट शिफ्ट वाले ने जो हंगामा शोर किया उसका खामियां हर शिफ्ट को भोगना पड़ा, क्योंकि ये एग्ज़ाम टाइम पे कंडक्ट नहीं हुई। जैसे कि सेकेंड शिफ्ट का एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला था, एंट्री था 11 बजे से, उन्होंने 11 बजे एंट्री नहीं कराया, उन्होंने एंट्री शायद 1 बजे के आसपास में कराया। और क्या हुआ कि जैसे ही फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ तो रेलवे ने बोला था, नोटिस में उन्होंने बोला था कि 1500 स्टॉक उसमें दिए जाएंगे, और उस 1500 स्टॉक को आपको 10 मिनट के अंदर कंप्लीट कर लेना है। अगर 10 मिनट में कंप्लीट हो जाता है और उसमें अगर टाइम बच जाता है तो आप फिर से उस पैसेज को रिपीट कर सकते हैं। अब जिस बच्चे का स्पीड अच्छा खासा था, 50, 60, 55, तो उन्होंने इस स्पीड को अपना कंटिन्यू देते हुए, एक्यूरेसी पर ध्यान थोड़ा कम देते हुए, स्पीड को मेंटेन करते हुए उन्होंने 6-7 मिनट में 1500 स्ट्रोक कंप्लीट कर लिए। अब 1500 स्ट्रोक उन्होंने कंप्लीट कर लिया। अब उन्होंने सोचा कि अब आगे रिपीट करने को मिलेगा। जैसे ही उन्होंने रिपीट स्टार्ट किया तो रिपीट हो ही नहीं रहा था, लॉक हो गया था, कीबोर्ड भी काम नहीं कर रहा था। अब सारे हरकंप मच गए कि ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, क्योंकि जिसका स्पीड कम था उनको कोई टेंशन नहीं था, क्योंकि वो अगर 30-35 के थे तो वो 10 मिनट में 1500 स्ट्रोक मार लिए और वो एक्यूरेसी के साथ मार लिए। लेकिन जिसका स्पीड 50-60 था उन्होंने एक्यूरेसी थोड़ा कम ही रखा। उन्होंने सोचा आगे हम इसको मैनेज कर लेंगे, कि जब रिपीट करेंगे तो वहां से हमारा एक्यूरेसी मैनेज हो जाएगा। लेकिन रेलवे ने छल किया, उन्होंने 1500 स्ट्रोक कंप्लीट होने के बाद रिपीट का मौका नहीं दिया, टाइम रहने के बावजूद। इसलिए पूरे हमारे सेंटर पे पूरा हल्ला शोर मच गया। हमारा सेंटर पड़ा हुआ था मुजफ्फरपुर रंजीत कोल्ड स्टोर के सामने। ये हंगामा देखने के बाद वहां के जो कंट्रोलर थे वो आरपीएफ को कॉल करके बुला लिए, और वहां पे आरपीएफ वाले ने इस मामले को सुना और कंट्रोल करने की कोशिश किया। हालांकि हल्ला कंट्रोल हो गया। फिर आरआरबी से वहां के अधिकारी महोदय ने बात किया और उन्होंने एक नोटिस लिख के बाहर चिपका दिया कि फर्स्ट शिफ्ट वाले का एग्जाम कैंसिल किया जाता है। अब फर्स्ट शिफ्ट वाले का एग्जाम कैंसिल लिख दिया गया, लेकिन उसमें कुछ बच्चे बैठे थे जो निकलने के नाम नहीं ले रहे थे। वो बोल रहे थे जब तक ऑफिशियली नोटिस नहीं आ जाता हम क्लासरूम खाली नहीं करेंगे, जिससे कि सेकेंड शिफ्ट वाले को बहुत ज्यादा परेशानियां झेलना पड़ा। उनका एग्जाम टाइम पे नहीं हुआ। और क्या हुआ, जब तक आरआरबी के थ्रू ऑफिशियली वेबसाइट पे नोटिस नहीं दिया गया तब तक वो लोग नहीं निकले। ये बात अच्छी है, अगर निकल जाते तो शायद उतना जल्दी एक्शन नहीं लिया जाता। ऐसे सेकेंड शिफ्ट वाले का भी एग्जाम हुआ, थर्ड शिफ्ट वाले का भी हुआ, फोर्थ शिफ्ट वाले का भी हुआ, लेकिन थोड़ा लेट हुआ। और उसमें जब नोटिस आया तो अब उन्होंने क्लासरूम को खाली किया और फिर तब नेक्स्ट शिफ्ट वाले ने उसमें एंट्री किया। और इसमें खास बात यह रहा कि सेकेंड शिफ्ट वाले को 1500 स्टॉक रिपीट करने का मौका मिल गया। जो बच्चों ने जल्दी में कंप्लीट कर लिया, 10 मिनट के पहले 1500 स्टॉक कंप्लीट कर लिया, उन्होंने रिपीट करना स्टार्ट किया, यानी उनका स्ट्रोक बढ़ गया। 2200, 2300, 1600 ऐसे बच्चों ने स्ट्रोक कंप्लीट किया 10 मिनट के अंदर। ये बेनिफिट उनका रहा, एक्यूरेसी में उनको मदद करेगी, एक्यूरेसी बढ़ाने में मदद करेगी। लेकिन यही घटना फर्स्ट शिफ्ट वाले के साथ हुआ कि उनका रिपीट नहीं दे रहा था, जिसके कारण वो आरआरबी ने इस बात को माना कि हमारे से गलती हुई है और उन्होंने एग्जाम को रद्द करने का
फैसला लिया और ऑफिशियली अपने वेबसाइट पे नोटिस डाल के सारे बच्चों को आश्वासन किया कि हम इस फर्स्ट शिफ्ट वाले एग्जाम को कैंसिल करते हैं और नेक्स्ट टाइम में इसका डेट निकाल कर आप लोग से एग्जाम लिया जाएगा। बाकी शिफ्ट वाले का कोई दिक्कत नहीं होगा, आप लोग एग्जाम नेक्स्ट शिफ्ट वाले कंटिन्यू रखें। यही मेन रीजन था दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। थैंक यू दोस्तों।